Hello and welcome back to my channel. We're back with the new lecture series which is typing course. तो इसमें हम आपको पढ़ाएंगे टाइपिंग कैसे सीखते हैं, टाइपिंग के बेसिक्स क्या है। और ये सीरीज़ ज़्यादा लंबी नहीं चलने वाली, इसमें बस 2-3 लेक्चर्स आएंगे जिसमें आपका सारा क्लियर हो जाएगा। तो बिफोर वी स्टार्ट मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे साथ एंड तक जुड़े रहें तो यू डोंट हैव टू ज्वाइन एनी ऑफ द टाइपिंग इंस्टीट्यूट। किसी भी इंस्टीट्यूट में जाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, आपके पास सिस्टम होना चाहिए विद कीबोर्ड एंड टाइपिंग मास्टर। टाइपिंग मास्टर आप ये भी ले सकते हैं, या अगर आपके पास टाइपिंग मास्टर 10 है वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका सिस्टम, इंटरफेस, एवरीथिंग सेम, और इसी पे आपका टेस्ट भी दिया जाता है। सो आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। आपके पास जो भी होगा आप वहीं से सीखें। लेकिन इसमें जो बिगनर्स होते हैं उनके लिए प्रॉब्लम्स आती हैं कि कहाँ से स्टार्ट करें, इसके बेसिक्स क्या है, व्हाट शुड बी द पोस्चर एंड ऑल, बैठना कैसे है, कैसे करना है। तो ये बहुत ही बेसिक है, 2-3 लेक्चर्स में ये क्लियर हो जाएगा। और इसमें टोटल आप देख सकते हैं टोटल 12 एक्सरसाइजेस हैं। तो इन 12 एक्सरसाइजेस को अगर आप 1-2 महीने तक करेंगे तो इतना डिफिकल्ट नहीं है, आपका आसानी से हो जाएगा। लेकिन इसमें शुरू में आपको बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी, पेन भी फील होगा रिस्ट वगैरह, शोल्डर्स में। लेकिन उस सब को आपको बर्दाश्त करना होगा इफ़ यू वांट टू हैव समथिंग बेटर इन योर लाइफ। तो लेट्स स्टार्ट। करते हैं इस कोर्स का आगाज़, और इस उम्मीद के साथ कि आप हमारे साथ एंड तक जुड़े रहेंगे और हमारा भरपूर आप साथ देंगे, सो दैट कि आप एक अच्छे बेहतर टाइपिस्ट बन सके। तो करते हैं स्टार्ट। तो बिफोर वी स्टार्ट, आपको पता होना चाहिए कि आप ये जो उंगलियां हमारे पास है, टाइपिंग कंटेक्स्ट में हम इनका को क्या नाम देते हैं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक आपको ये पता ना हो किस फिंगर से कौन सी की कंट्रोल होती है, आप टाइपिंग नहीं सीख सकते। क्योंकि टाइपिंग में असल चीज़ आपको ये पता चलता है कि विदाउट एक्चुअली लुकिंग टुवर्ड्स द कीबोर्ड, आपकी नज़रें मॉनिटर पे होती हैं एंड आप टाइप करते रहते हैं। तो दैट्स वाई कि आपके जो फिंगर्स हैं इनका नाम पता होना ज़रूरी है। देखिए, सबसे छोटी वाली जो ये फिंगर है इसको हम लिटिल फिंगर कहते हैं, सबको पता है। लेकिन आप थोड़ा रिमाइंड करने के लिए मैंने यहाँ पे इसको लाया, सो दैट कि आपको आगे, क्योंकि आगे मैं ये टर्म्स यूज करूंगा, दैट्स वाई कि मैं आपको बता रहा हूँ कि इन फिंगर्स का नाम क्या है। उसके बाद नेक्स्ट वन दैट इज रिंग फिंगर। ठीक है, उसके बाद जो बड़ी वाली उंगली है, माफ कीजिएगा अजान हो रही थी, तो हम बात कर रहे थे इस मिडिल फिंगर के बारे में। सबसे बड़ी उंगली जो हाथ में होती है उसको मिडिल फिंगर कहते हैं, और उसके बाद जो है दैट्स इंडेक्स फिंगर, और उसके बाद थंब। ठीक है, तो हम इनको डिटेल में ये मैंने यहाँ पे इसलिए इस्तेमाल किया सो दैट कि ये टर्म्स आके इस्तेमाल होंगी, सो तब आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे, इसलिए मैंने इनको यहाँ पे इस्तेमाल किया है। अब देखिए, लेट्स हैव एन ओवरव्यू ऑफ योर कीबोर्ड। ठीक है, तो कीबोर्ड का ओवरव्यू मैं आपको दूंगा यहाँ से। तो देखिए, हाँ, इसमें आपकी जो उंगलियां हैं ये सबसे पहले जब हम टाइपिंग स्टार्ट करते हैं वो होम रो से स्टार्ट होती है। देखिए, आपका जो कीबोर्ड है, मतलब अप्रोक्सीमेटली उसका जो व्यू है वो ऐसा दिख रहा है, इट्स लाइक दिस। तो इसमें मेनली आपको 3 रोज पहले जानने हैं, सो दैट कि आपको बाकी आपको सब पता चलेगा। लेकिन मेन इसमें जो रोज हैं वो 3 होते हैं, दैट इज जो यहाँ से QWER से स्टार्ट होके यहाँ M तक होते हैं। तो QWER इसको हम टॉप रो कहते हैं, और आपकी जो टाइपिंग स्टार्ट वो यहाँ से नहीं होती है, मतलब नहीं होती है। आपकी टाइपिंग जो स्टार्ट होती है वो होती है मिडल रो, जिसको हम होम रो कहते हैं, दैट इज ASDFG। यहाँ से आपकी टाइपिंग स्टार्ट होती है, और उसके बाद आप धीरे धीरे इन कीज को भी एक्सेस करना स्टार्ट करते हैं। लेकिन बेसिक आपकी जो टाइपिंग है वो कहाँ से स्टार्ट होती है, दैट इज दिस ASDFG। तो इससे पहले मैं आपको इसके बारे में बताऊं, आप अपने कीबोर्ड की तरफ देखेंगे और उसमें आपको होम रो में आपकी फोर्थ की दैट इज F है ना, F यहाँ पे जो आपकी रिंग फिंगर, इंडेक्स फिंगर से कंट्रोल होती है। इसमें आपको F पे छोटा सा एक बार दिख रहा होगा, और यही सेम बार आपको J पे भी दिख रहा होगा। आप जो भी कीबोर्ड देखेंगे, वेदर इट इज सिस्टम, आपके लैपटॉप में आप कोई दूसरा कीबोर्ड आप लाएंगे, वहां पे भी ये बार होगा। ये बार इसलिए इस पे होता है सो दैट कि आप अपनी उंगलियों की पोजीशन को पहचान सके, वायर
आवर फिंगर्स आर प्रेजेंटली, क्योंकि जब आप टाइपिंग करेंगे आपकी नजर कीबोर्ड पे नहीं होगी, एंड जब भी आप टाइपिंग के दौरान कीबोर्ड की तरफ नजर मारेंगे तो आपकी स्पीड भी कम हो जाएगी और आपका अटेंशन भी डाइवर्ट होगा। सो ये बार इसीलिए दिए गए हैं सो दैट कि आपको अपनी जो फिंगर्स है आपका जो आपकी जो फिंगर्स है, हैंड है, उसकी लोकेशन, उसकी पोजीशन आपको पता चले कि मेरे हैंड की पोजीशन कहाँ है। तो धीरे धीरे ये चीजें आप आगे फील करेंगे जब आप इसमें अच्छे से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो चलते हैं बेसिक्स की ओर। सबसे पहले देखिए, इसमें आपको एक चीज ख्याल रखना होगा कि जो जब हम टाइपिंग स्टार्ट करेंगे तो हमारा पोस्चर क्या होना चाहिए, हम कैसे बैठने चाहिए, क्योंकि इसमें एक जो आपकी जो प्रॉपर सिटिंग है वो इसमें बहुत रोल प्ले करती है। क्योंकि आ, अगर आप थोड़े से गलत तरीके से बैठ गए तो आपको बहुत सारे जो आपके बॉडी पार्ट्स है उसमें पेन स्टार्ट होगी, तो जिसकी वजह से आपका जो है इसमें इंटरेस्ट बिल्कुल चला जाएगा। सो मैं आपके लिए इसको सजेस्ट करूंगा, आपको एक चेयर लानी है, छोटा सा टेबल, एक सिस्टम होना चाहिए आपके पास, कीबोर्ड और एक टाइपिंग मास्टर। उसके बाद जो ही आप स्टार्ट करेंगे उसमें ज्यादा चीजें आपको नहीं करनी है। आपका जो कमर है वो स्टिफ रखना है, उसको ज्यादा ढीला नहीं छोड़ना है। जितना आप ढीला छोड़ेंगे उतना आपकी स्पीड इफेक्ट होगी, उतना आप अच्छे से नहीं कर पाएंगे। और उसके बाद जो मेन काम है आपकी फिंगर्स, देखिए आपका जो रिस्ट है ये बिल्कुल आपको डाउन नहीं रखना है। ठीक है, अगर आप डाउन रखेंगे इससे आपकी रिस्ट में पेन हो सकती है, आप अच्छे से टाइप नहीं कर पाएंगे, आपकी स्पीड कम हो जाएगी और भी बहुत सारी चीजें इसमें हो सकती है। तो बेटर इज कि आप एक प्रॉपर एंगल में बैठे और आपकी जो आर्म्स है वो अपने बिल्कुल जो है अपनी बॉडी के करीब रखनी है, और उसके बाद एक प्रॉपर एंगल रिस्ट का बनाना है। आपका आपका जो रिस्ट है उसको डाउन नहीं रखना है, कीबोर्ड पे नहीं रखना है, आपके टेबल पे नहीं रखना है, बल्कि ऊपर रखना है। और उसके बाद जो आपकी जो फिंगर्स है आप उनमें भी एक प्रॉपर एंगल होना चाहिए, सो दैट कि आपकी आर्म वगैरह ये सब बिल्कुल स्ट्रेट रहे और आप अपनी उंगलियों को बिल्कुल रिलैक्स छोड़े। ठीक है, अब देखिए इसमें टोटल आपकी 12 एक्सरसाइजेस हैं। अगर एक हफ्ते में हम एक एक्सरसाइज क्लियर करेंगे तब भी आप अच्छे से कर पाएंगे और इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। देखिए अब इसमें क्या है, तो इसमें मैंने कहा कि इसमें 12 एक्सरसाइजेस है, और पहली जो एक्सरसाइज है जहां पे 1.1 है ना, 1.1 यहाँ पे, हाँ यही। तो इसमें 1.1 में आपको टच टाइपिंग बेसिक्स, ये जो मैंने आपको भी बताया, बैठना कैसे वगैरह, टाइपिंग इसमें कोई आपको एक्सपर्ट होने की जरूरत नहीं है, एक सिंपली एक आर्ट है और आर्ट में जितनी प्रैक्टिस आप करेंगे उतना आप उसमें परफेक्ट बनते जाएंगे। ठीक है, उसके बाद जो है नेक्स्ट दैट इज, हाँ 1.2 में क्या है, इसमें आपको होम रो वगैरह पढ़ना है, और होम रो आपकी टाइपिंग मैंने कहा कि होम रो से ही स्टार्ट होती है। फिर इसी होम रो के रिलेटेड आपकी अंडरस्टैंडिंग रिजल्ट्स वगैरह, की ड्रिल्स वगैरह आएगी, वर्ड ड्रिल्स। ठीक है, ये उतना डिफिकल्ट नहीं, ये मैं आपको बस थोड़ा सा ओवरव्यू दे रहा हूँ, बाकी में अभी हम रियल टाइपिंग मास्टर पे जाएंगे जहां पे मैं आपको क्लियरली सिखाऊंगा कि असल में स्टार्ट कैसे करते हैं। ठीक है, हाँ ये देखिए, ये आपका इंटरफेस वहां पे आ जाएगा जब आप टाइपिंग मास्टर में होम रो ओपन करेंगे। तो उसमें क्या है, ASDFG एंड JKL। देखिए यहाँ पे आपकी फिंगर्स है, ये जो आपकी लिटिल फिंगर है, लेफ्ट हैंड की लिटिल फिंगर, ये आप ए पे पोजिशन करेंगे इसकी। ठीक है, ये आप ए पे रखेंगे और यहीं से स्टार्ट करेंगे। बाकी आ, जो आपकी रिंग फिंगर है उसे एस कंट्रोल होगा, मिडल फिंगर से डी और इंडेक्स फिंगर से एफ। अब यहाँ पे दो बचते हैं जी एंड एच। देखिए ये जो जी है ये भी इसी लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर से कंट्रोल होता है। ठीक है, और ये जो एच है, ये एच राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर से कंट्रोल होगा, एच और जे। ठीक है, और के आपका होगा मिडल फिंगर ऑफ राइट हैंड, एल होगा रिंग फिंगर ऑफ राइट हैंड, और सेमी कोलन कहां से होगा, लिटिल फिंगर ऑफ राइट हैंड। ठीक है, तो इसमें बहुत आसान है, बस जो आपकी दो इंडेक्स फिंगर्स है उससे आपकी दो दो कीज कंट्रोल होती है। राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर से जे एंड एच कंट्रोल होता है, और लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर से एफ और जी कंट्रोल होते हैं। ये आपको यहां तक याद रखना है। ठीक है, उसके बाद हाँ, तो जो ही आप स्टार्ट करेंगे वहां पे आपको ऐसा इंटरफेस दिखने को मिलेगा, फिर आपको ये वहां पे टाइप करना है, लेकिन मैं आपको इसका सिंपली ओवरव्यू दे रहा हूँ। ठीक है, उसके बाद आपका जो राइट हैंड है उससे ये चीजें कंट्रोल होगी, ये मैंने आपको भी बताया। हाँ, अब स्पेस बार है। देखिए स्पेस बार आपके जो दो थंब होते हैं, आप जो आपका मास्टर थंब होगा
आप उसी से उसको कंट्रोल करें। ये आपका राइट भी हो सकता है, ये आपका लेफ्ट भी हो सकता है। आप जिसमें कंफर्टेबल फील हो आप उसी का इस्तेमाल करें। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट बात मैं जो आपको यहाँ पे बताना चाहूँ, स्पेस का बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। आप इसको दोनों थंब से कंट्रोल नहीं करेंगे। आपका जो भी मास्टर थंब है, वेदर इट इज राइट और लेफ्ट, आप उसी से इसको कंट्रोल करेंगे, ठीक है। हाँ, उसके बाद पूरी जो आपकी टाइपिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी, और इसका मैं अब आपको रियल जो आपका टाइपिंग मास्टर है वहां पे सिखाने की कोशिश करूंगा। ये आपका टाइपिंग मास्टर खुल गया यहाँ पे। तो मैंने आपको यहाँ पे ये चीजें पढ़ाई हैं, बेसिक्स वगैरह, होम रो इसका भी पढ़ाया है, ठीक है। अब हम सीधे कहाँ पे आ जाएंगे, सीधे हम की ड्रिल पे आ जाएंगे, ठीक है। देखिए की ड्रिल पे जब हम आएंगे, स्पेस बार से आपकी जो ड्रिल है वो ओपन होती है। अब देखिए यहाँ पे डॉट दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, मीन्स कि आपकी जो ए हाईलाइट यहाँ पे हो रही है, यू हैव टू प्रेस, आपको इसको प्रेस करना, लेकिन किससे, जो मैंने अभी आपको बताया, आपकी लेफ्ट हैंड की राइट फिंगर से। देखिए अब आप ए दबाएंगे, ठीक है, लेकिन आपको क्या कीबोर्ड की तरफ नहीं देखना है। देखिए आपका पूरा कीबोर्ड का इंटरफेस यहाँ पे दिया हुआ है। अगर आपको नहीं पता है एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ पे है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर आपको कौन सी की दबानी है वो भी यहाँ पे हाईलाइट होती है, और किस से दबानी है उस पे भी यहाँ पे हाईलाइट होता है। तो आपको जो है राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर से आप जे दबाना है, फिर से जे दबाना है, और फिर से ए दबाना है। हाईलाइट हो रहा है, सारी चीजें हाईलाइट हो रही है, बस यू हैव टू प्रेस, आपको प्रेस करना है, ए दबाया, अब स्पेस हो गया। ऐसे ही अब सारा कुछ करना है। लेकिन अगर आप एक प्रॉपर तरीके से सीखना चाहते हैं तो उसके लिए आई विल रिकमेंड यू कि आप पहले ही इस पे ना जाए। अगर आप मुझ पे ट्रस्ट करते हैं, अगर आप चाहते हैं कि जल्दी से आपका जो है अच्छे से ग्रोथ हो जाए जल्दी से, तो आप पहले टाइपिंग मास्टर ना देखें, आप पहले टाइपिंग मास्टर ओपन ही ना करें। तो अब आप पूछेंगे कि तो हम करें तो करें क्या, मैं आपको बताऊंगा आपको क्या करना है। देखिए सबसे पहले जब टाइपिंग मास्टर्स नहीं हुआ करते थे, वी वर हैविंग टाइपराइटर्स। तो असल में टाइपिंग की जो स्टार्ट है वो टाइपराइटर्स से होती है। तो उसके लिए अब आप ये कहेंगे टाइपराइटर कहाँ से लाएंगे, वो आपको लाना नहीं है, बल्कि आपके सिस्टम में एक, माफ कीजिएगा रिकॉर्डिंग बीच में रुक गई थी, तो अब हम इसको फिर से स्टार्ट कर रहे हैं। तो हाँ, मैं आपको बोल रहा था कि आपको पहले ही टाइपिंग मास्टर पे नहीं जाना है, बल्कि जो मैंने आपको अभी बताया आपके होम रो के बारे में, फर्स्ट आप इसको स्टार्ट यहाँ पे नहीं करेंगे। अगर आप यहाँ पे अपनी स्पीड चेक करने बैठेंगे इस कीबोर्ड पे, तो ऑब्वियसली आपकी जो ओवरऑल स्पीड है वो अफेक्ट होगी। आपको पता है आपको 2-4 वर्ड्स पर मिनट दिखेगा, तो फिर आप बहुत ही डिमोटिवेट वहां पे होंगे, आप करेंगे कि नहीं मेरे से नहीं होगा। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ आपके सिस्टम में आप नोटपैड एप्लीकेशन को ओपन करें, और जो ही आप नोटपैड को ओपन करेंगे, अब इसको चलाना कैसे, मैंने आपको आपकी उंगलियों की लोकेशन बताई है। आप ए से स्टार्ट करके आपकी जो लेफ्ट हैंड की फिंगर है वो आप ए पे रखेंगे, उसके बाद रिंग फिंगर एस पे, उसके बाद मिडिल फिंगर डी पे, और उसके बाद एफ पे, ठीक है। फिलहाल आप जी मत दबाइए, ठीक है, फिलहाल आप जी मत दबाइए, क्योंकि मैंने आपको कहा जी भी इसी से कंट्रोल होगा, लेकिन आप फिलहाल जी से काम नहीं लेंगे, जी पे आप फिलहाल काम नहीं करेंगे। फिर आपका जो राइट हैंड है वो आप जे से स्टार्ट, आपको जो राइट हैंड है, राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर, क्योंकि मैंने आपको कहा था इस पे बार एक होता है, उस बार पे आप इंडेक्स फिंगर रखेंगे, और बाकी जो उंगलियां हैं लाइक मिडिल फिंगर आप के पे रखेंगे, रिंग फिंगर एल पे, और उसके बाद लिटिल फिंगर कोलन पे। अब आप लिखना स्टार्ट करेंगे ASDF, ठीक है। फिर आप करेंगे स्पेस :LKJ, फिर से स्पेस ASDF स्पेस :LKJ। ऐसे ऐसे आप करके लिखते जाइए 2-4 पेज वगैरह, सो दैट कि आपको जो आपकी जो उंगलियां हैं, इनको आपकी जो कीज की लोकेशन है वो याद रहे। ये आपको आप दिमाग को नहीं, दिमाग से याद था उनके, आपकी जो उंगलियां हैं उनको याद रखना है, उसके लिए प्रैक्टिस डिमांड है, ठीक है। तो प्रैक्टिस आप करते रहिए पहले नोटपैड पे। जब आपको लगे कि अब मैं यहाँ पे क्लियर हूँ, अब मुझे किसी टेंशन की जरूरत नहीं है, अब मैं कर सकता हूँ, फिर आप मूव कहाँ पे करेंगे, टाइपिंग मास्टर्स पे। और जब आप टाइपिंग मास्टर पे डायरेक्ट आप कहाँ पे जाएंगे, अब आप देखिए यहाँ पे आप डायरेक्ट
इस पे जाएंगे वर्ड ड्रिल पे, फिर आप यहाँ पे वर्ड ड्रिल करेंगे और जो ही आप वर्ड ड्रिल करेंगे आपका रिजल्ट वहां पे डिस्प्ले होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट करने के बाद आपका टाइम यूज दिखाएगा, ग्रॉस स्पीड, एक्यूरेसी, नेट स्पीड। लेकिन जब आपने वहां यहाँ नोट पैड पे किया होगा तो आपका रिजल्ट यहाँ पे बहुत अच्छा आएगा और उससे आपका इंटरेस्ट भी बढ़ेगा। और यही एक अच्छा तरीका है टाइपिंग सीखने का। अदरवाइज लोग क्या करते हैं, मोस्ट ऑफ द पीपल पहले ही टाइपिंग मास्टर पे चले जाते हैं, फिर महीनों भर उनकी स्पीड ही नहीं बढ़ती है और वो कहते हैं कि ये हमसे क्या हो रहा है। लेकिन असल में प्रॉब्लम उसकी ये होती है कि उनका जो सीखने का तरीका होता है वो बिल्कुल गलत होता है। तो आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे, फिर आप देखिए आपके कितने अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। और मैं इसको ज्यादा खींचना नहीं चाहूंगा लेक्चर को। आपकी जो भी क्वेरीज होगी इस रिलेटेड, सो लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन एंड आपको आपकी हर एक कमेंट का अच्छे से जवाब दिया जाएगा एंड विल बी वेटिंग फॉर योर रिस्पांस सो दैट कि हम एक अगला लेक्चर भी आपके लिए लेके आए। तो टिल देन हैव अ नाइस डे, टेक केयर।